दोस्तों, अगर आपके पास एक पेट्रोल इंजन कार है तो स्पार्क प्लग रिप्लेस करने का काम आप खुद से कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल वर्क है और ये आप खुद से इजीली कर सकते हैं। तो सबसे पहले स्पार्क प्लग को लोकेट करना है। तो स्पार्क प्लग जब भी होगा तो आपके इंजन हेड पे माउंटेड होता है ये, और किसी किसी कार में यहाँ पे एयर फिल्टर माउंट रहता है तो स्पार्क प्लग नीचे में रहता है, बट यहाँ पे एयर फिल्टर साइड में है और ये ओपन है। यहाँ पे स्पार्क प्लग का ये 3 कैप्स है। और जब भी आपको स्पार्क प्लग के पोजीशन को लोकेट करना है तो वो इंजन हेड के ऊपर होगा ही। बट अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है तो ये देखिए, ये है आपका डिस्ट्रीब्यूटर। ठीक है, ये डिस्ट्रीब्यूटर स्पार्क प्लस में करंट डिस्ट्रीब्यूट करता है और यहाँ से ये जो वायर आता है यही स्पार्क प्लग में जाता है। ठीक है, तो ये है हमारा 3 स्पार्क प्लग। यहाँ पे 3 स्पार्क प्लग है, मतलब यहाँ पे 3 सिलेंडर इंजन है ये। और यहाँ पे मेरा 3 स्पार्क प्लग है, 1 2 3। 3 स्पार्क प्लग है मतलब ये 3 सिलेंडर इंजन है। जनरली जो कार्स होते हैं उसमें पर सिलेंडर एक ही स्पार्क प्लग होता है। किसी किसी कार में मल्टीपल स्पार्क प्लग भी होता है, बट इस इंजन में पर सिलेंडर एक स्पार्क प्लग दिया हुआ है और इसे हम लोग रिप्लेस करेंगे। तो रिप्लेस करने के लिए 1 बाय 1 हम लोग इसे ओपन करेंगे। देखिए मैं कैसे कर रहा हूँ। इस कैप को आपको रिमूव कर लेना है इस तरह से, ये देखिए, और इस तरह का सॉकेट का यूज़ करना है और इसे हम लोग ओपन कर लेंगे। ये लूज हो गया और अब ये स्पार्क प्लग को हम लोग बाहर इस तरह से निकाल लेंगे। ये देखिए, अब ये जो स्पार्क प्लग है जब भी आप रिप्लेस किए तो कोल्ड इंजन पे कीजिए, कभी भी इंजन हॉट नहीं होना चाहिए। अब इस स्पार्क प्लग के टिप को हम लोग स्टडी करेंगे तो ये आपको इंजन के हेल्थ के बारे में बहुत कुछ बताएगा। तो सबसे पहले इसका कलर, तो इसका कलर रेडिश वाइट है जो कि सही है, बेस्ट कंबसन हो रहा है, एक भी बूंद आपका पेट्रोल वेस्ट नहीं हो रहा है, सही परफॉर्मेंस दे रहा है ये। और अगर यही ये ब्लैक रहता, सूटी टाइप कार्बन डिपॉजिट रहता, मतलब ये सही कंबसन नहीं कर पा रहा है और आपके पेट्रोल को ये सही से बर्न नहीं कर पा रहा है। दूसरा पॉइंट इसमें देखेंगे कि इसके टिप्स पे ये जो एरिया है यहाँ पे कोई भी ऑयल का डिपॉजिट नहीं है, मतलब आपका इंजन कंप्लीटली हेल्दी है। आपके जो पिस्टन है, पिस्टन रिंग्स हैं, ऑयल रिंग्स है, वो सही है, हेल्दी है। और ये आपका इंजन कोई भी ऑयल बर्न नहीं कर रहा है। अगर वही आपका पिस्टन रिंग्स डैमेज रहता तो कंबसन चैम्बर में ऑयल इंटर करने लगता और वो बर्न होने लगता और आपके कार से वाइट स्मोक का प्रॉब्लम आता। बट इस केस में ये कम्प्लीटली हेल्दी है। तो हेल्दी है मतलब ये एक सिलेंडर का बात कर रहा हूँ मैं, अभी 2 सिलेंडर और बचा हुआ है। हर एक स्पार्क प्लग को आपको स्टडी करना है और कंपेयर करना है सबको कि कैसा कंबसन हो रहा है, कैसा आपका ऑयल आ तो नहीं रहा है। मे बी कि ये सिलेंडर अच्छा हो इसका, मे बी कि ये वाला डैमेज हो, इसमें ऑयल आने लगे, या इसका सही कंबसन नहीं हो रहा। तो ये जो 3 सिलेंडर है वो सेपरेट है, इसका इससे कुछ नहीं लेना है, इसका इससे कुछ नहीं लेना है। तो एटलीस्ट ये जो है मेरा, ये कंप्लीटली हेल्दी है। अब नेक्स्ट क्या करना है, आपको इस स्पार्क प्लग का नंबर देखना है। तो इस स्पार्क प्लग का नंबर है DCPR7E। ठीक है, और मैंने एग्जैक्टली सेम नंबर का स्पार्क प्लग मैंने ले लिया है। होता क्या है, अगर आप मार्केट में जाते हैं और किसी शॉपकीपर के पास अगर स्पार्क प्लग सेम नंबर का नहीं होता है तो कुछ भी स्पार्क प्लग उठा के दे देते हैं और कहते हैं कि लगाइए ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, चलेगा चलेगा, चिल है चलेगा। बट नहीं, यही चिल का बिल आता है। आपको हमेशा वही स्पार्क प्लग लेना है जो कि आपके कार के साथ ओरिजिनली आया था या आपके ओनर्स मैनुअल में रिकमेंडेड है। ठीक है, कोई दूसरा स्पार्क प्लग नहीं यूज़ करना है। मैंने देखा है ऐसा ऐसा मैकेनिक, ऐसा ऐसा शॉपकीपर को कि वो किसी भी थ्रेड को भी मेज़र, सपोज दूसरे नंबर का लगा रहे हैं तो कोई बात नहीं, थ्रेड को भी सही तरह से मेज़र नहीं करते हैं और वो ज़बरदस्ती उसमें फिट करने की कोशिश करते हैं। तो कभी कभी ये होता है कि आपका हेड का थ्रेडिंग, ये एक्चुअली आपका
फेरस मेटल रहता है और आपका जो हेड रहता है वो अल्मुनियम एलॉय का बना रहता है। तो अगर इसका थ्रेडिंग डैमेज हो गया, अगर थ्रेडिंग में प्रॉब्लम आ गया तो आप बहुत बड़े प्रॉब्लम में आ जाएंगे। आपको कंप्लीट ये हेड ओपन करना पड़ेगा, उसे रीथ्रेडिंग करना पड़ेगा। तो कभी भी जब भी आप स्पार्क प्लग लगाएं या लगवाएं, हमेशा सही स्पार्क प्लग का यूज़ करें, ठीक है। तो ये न्यू स्पार्क प्लग है और मैं इसे लगा देता हूँ। यहाँ पे एक बात और आप ध्यान दीजिए कि ये दोनों सॉकेट 16 नंबर का है, ये भी 16 नंबर का है और ये भी 16 नंबर का है। दोनों सेम साइज का सॉकेट है, बट इस तरह का छोटा ऑर्डिनरी सॉकेट आप स्पार्क प्लग में यूज नहीं कर पाएंगे, क्योंकि देखिए यहाँ पे ये बाहर आ जाता है तो आप हैंडल कहाँ पे लगाएंगे। तो इस तरह का स्पार्क प्लग के लिए इस तरह का आपको बड़ा वाला सॉकेट लेना पड़ेगा, ठीक है। तो इसे हम लोग लगाएंगे और इस स्पार्क प्लग को लगाने के पहले इसमें थोड़ा सा आप ग्रीस का यूज़ कर लीजिए, क्योंकि कभी कभी ये सीज कर जाता है। तो नेक्स्ट टाइम जब इस स्पार्क प्लग को हम निकालेंगे तो ईजिली ये बाहर आए, इसलिए हम लोग थोड़ा सा ग्रीस का, हल्का सा ग्रीस का यूज़ कर लेंगे ताकि ये सीज ना करे और ईजिली नेक्स्ट टाइम निकल जाए। ईजिली इसे जाने देना है और ये फील करना है कि इसका थ्रेड सही जा रहा है कि नहीं जा रहा है। देखिए एकदम सही गया ये, और इसे हम लोग टाइट कर देंगे। तो ये अपने जगह पे आ गया, टाइट हो गया और ये पहला सिलेंडर का स्पार्क प्लग का काम हमारा कंप्लीट हो गया और ये मैंने इंस्टॉल इसे कर दिया। एग्जैक्टली सेम प्रोसेस हम लोग दूसरे के साथ भी करेंगे। तो इस स्पार्क प्लग को भी हम लोग चेक करेंगे। तो ये सही है, कोई सूट डिपॉजिट नहीं है, कोई ऑयल डिपॉजिट नहीं है, सही कलर है, परफेक्ट है ये सिलेंडर भी, एज गुड एज न्यू, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई इशू नहीं। एक बार फिर से हम लोग लकी हो गए हैं। तो दूसरा भी हो गया एंड एट लास्ट थर्ड एंड लास्ट। और ये सिलेंडर भी कम्प्लीटली हेल्दी है, कोई इशू नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड फाइनली ये जो कंप्लीट इंजन है वो फुल्ली यंग एंड हेल्दी है, इसमें कोई इशू नहीं है, सही से बर्निंग हो रहा है, कोई ऑयल का कंजम्पशन नहीं हो रहा है इसमें। तो इसमें हम लोग स्पार्क प्लग लगा देंगे। तो हमारा न्यू स्पार्क प्लग इंस्टॉल हो गया है। अब ये स्पार्क प्लग कितने ड्यूरेशन के बाद चेंज करना चाहिए, ये एग्जैक्टली आपको पता चलेगा आपके कार के ओनर्स मैनुअल से, और आपका कौन सा कार है और उसमें कितना रिकमेंडेड इंटरवल दिया हुआ है वो नीचे कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा, ताकि हमारे जो बाकी व्यूअर्स फैमिली हैं उनके लिए हेल्पफुल हो सके, वो जान सकें। और मैं इस इंजन पे 15 टू 20,000 किलोमीटर के इंटरवल पे इसे रिप्लेस करता हूँ। वेल, अब इस ओल्ड स्पार्क प्लग का आपको क्या करना है, तो इसे फेंकना नहीं है, इसे जस्ट आपको क्लीन कर लेना है और इसके गैप को आपको फिलर गेज के हेल्प से एडजस्ट कर लेना है। फिलर गेज क्या होता है मैं अगले वीडियो में बताऊंगा। और आप पूछेंगे कि इसका गैप मुझे कैसे पता चलेगा कि इसमें एग्जैक्टली कितना गैप होना चाहिए। तो ये गैप आपको ओनर्स मैनुअल से पता चलेगा, अपने कार के ओनर्स मैनुअल से, या फिर अगर ये पैकेट आप देखेंगे तो यहाँ पे लिखा रहता है, ये देखिए इसका गैप यहाँ पे लिखा हुआ है 0.9 mm। तो फिलर गेज में आप 0.9 mm का स्ट्रिप लीजिए और इस स्पार्क प्लग के गैप को एडजस्ट कीजिए। बहुत ही सिंपल है। और अगर आपको इसको क्लीन करने में या इसके गैप को एडजस्ट करने में कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं उसके लिए भी एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। और इस ओल्ड स्पार्क प्लग को आपको अपने कार में रख लेना है। सपोज इन केस कभी भी आपका स्पार्क प्लग में प्रॉब्लम आता है, वो शॉर्ट हो जाता है, कुछ भी हो जाता है, तो उस समय ये स्पार्क प्लग आपके बहुत ही काम में आएगा। ओल्ड है बट गोल्ड है। तो दोस्तों आपने देखा कितना सिंपल है स्पार्क प्लग को रिप्लेस करना। और यहाँ पे आपने सिर्फ स्पार्क प्लग को रिप्लेस नहीं किया, आपने इंजन के हेल्थ का कंप्लीट नॉलेज ले लिया कि ये कैसा परफॉर्म कर रहा है और इसका हेल्थ कैसा है। आप टेंशन लेते रहते हैं कि माइलेज कम दे रहा है, माइलेज कम दे रहा है। अगर आप स्पार्क प्लग ओपन करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कंबसन कैसा चल रहा है अंदर
इंजन में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो बहुत हेल्पफुल था ये स्पार्क प्लग को रिप्लेस करना। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि अगर आपके पास पेट्रोल इंजन कार है तो आप उसका स्पार्क प्लग खुद से रिप्लेस कर सकते हैं बिना किसी कंफ्यूजन के, बिना किसी डाउट के। और अगर अभी भी कोई डाउट है तो नीचे आप कमेंट बॉक्स में जाइए और वहाँ पे आप कमेंट कीजिए, मैं आपके डाउट को क्लियर करूँगा। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में जाने के पहले वो जो बेल आइकॉन है उसे आप प्रेस कीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो आपके लिए बनाऊं तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आप उसे सबसे पहले देख सके। एंड एट लास्ट थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अगले वीडियो में।